आज हम ये अपने बैट की रिपेयरिंग कर रहे हैं, तो इसी साथ साथ हमने सोचा आपको बता दें कि अगर आपका ये बैट का हैंडल थोड़ा बारीक हो, उसमें आपकी ग्रिप ठीक तरह से नहीं बैठती, तो आप क्या कर सकते हैं, ये कर सकते हैं कि उसकी ग्रिप के ऊपर बिल्कुल इसी तरह से आपने रोल करते हुए धागा लपेट देना है। पहले ग्रिप उतार दें, उसके नीचे ये धागा लपेटें, फिर ग्रिप चढ़ाएं, तो आप देखेंगे आपको बहुत ही ज़्यादा फ़र्क महसूस होगा। अस्सलाम वालेकुम। आज ये हम हैंडल को बैट की सारी रिपेयरिंग कर रहे हैं। बैट का कलर चेंज किया है अब, और इसमें इसकी मजबूती के लिए हमने इस पे धागे भी चढ़ाए हैं।